सब्सक्राइब कीजिए आई-टी बॉक्स चैनल को और बेल आइकन दबाइए ताकि आप हमारी आने वाली टेक्नोलॉजी से रिलेटेड वीडियो से बाखबर रह सकें। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हो आई-टी बॉक्सर। मैं आपका दोस्त नासिर। आज मैं आपके लिए लेके आऊँ जी Realme 3 Pro आ गया जी। Realme 3 Pro आ गया जी, दोबारा आया जी। पहले आया था इसका स्टॉक, लेकिन अब दोबारा आ गया। तो Realme 3 Pro है जी, सिर्फ 40,000 रुपये में आपको ये किसी भी मोबाइल शॉप से मिल जाएगा। सिर्फ और सिर्फ 40,000 रुपये में जी। 40,000 रुपये वाला ये मोबाइल है और इसके साथ भाईजान हैंड फ्री नहीं आपको मिलती, ठीक है जी। ये सबसे अच्छी बात है। अच्छी है कि बुरी बात है, ये जिनको नहीं मिलेगी उनके लिए बुरी है, जिनके नहीं चाहिए होती उनके लिए अच्छी बात है, ठीक है जी। तो ये लुक है इसकी, बड़ी ज़बरदस्त लुक है। सबसे पहले मेरी वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि मैं आपके लिए डेली के डेली वीडियोस लाता रहूं, ठीक है जी। तो ये है, इसके साथ डेटा केबल है जी। इसके साथ डेटा केबल भी है और ये है जी इसका सबसे बेस्ट चार्जर है जी, वोक चार्जर। ओप्पो के साथ आता है ना, तो ये ओप्पो का ही ब्रांड है, सब ब्रांड है, ठीक है जी। तो इसके साथ भी आपको मिलता है वोक चार्जर जो कि बहुत फास्ट होता है जी, ठीक है जी। तो ये तमाम चीज़ें आपको इसके साथ मिलती हैं। उसके अलावा आपको 2 बुक्स मिलती हैं और ये मिलता है कवर जी, जो ज़बरदस्त होता है। जा इसको जितना मर्ज़ी दबा लें, कुछ भी कर लें, तो ये सीधा हो जाता है। अच्छा, जो वो 2 बुक्स मिलती हैं आपको, एक आपको सिखाती है कुछ ना कुछ और दूसरी आपको पढ़ाती है कुछ ना कुछ। अच्छा जी, ये दोनों चीज़ें आपको मिल जाती हैं साथ, यानी बुकें मिल जाती हैं। और मोबाइल जोन सा है वो कलर के लिहाज से मुझे बड़ा अच्छा लगा। उसकी बैक जोन सी है बहुत आउटस्टैंडिंग है और स्लिम एंड स्मार्ट और ख़ूबसूरत मोबाइल है जी। और Realme 3 Pro 6GB 128 के साथ है। इसकी स्पेसिफिकेशन के बारे में अभी थोड़ी देर में बात कर लेंगे। लेकिन मोबाइल अगर आपने लेना है 40 की रेंज में लेना है ना, तो या तो ये वाला मोबाइल ले लें या P30 लाइट ले लें। इन दोनों में से कोई भी मोबाइल ले लें, दोनों सेम ही है तकरीबन। 6.3 डिस्प्ले है इसका, 720G इसका प्रोसेसर वो वेट है और 2.2 ऑक्टा कोर प्रोसेसर, रैम 6GB है, रोम 128GB है। बैक कैमरा इसका 16+5 है, फ्रंट कैमरा इसका 25 है। बैटरी 4045 mAh की है, ब्लैक और ब्लू कलर में दस्तयाब है, ठीक है जी। तो ये तमाम चीज़ें आपको इस मोबाइल में मिल जाती हैं और मोबाइल के फ़ीचर्स वगैरह मैं आपको दिखा देता हूँ। ये है इसका अंदरूनी हालात। तो ये अंदरूनी हालात आप चेक कर लो और बकाया मैं आपको चेक करवा देता हूँ। इसकी स्टोरेज में, स्टोरेज कहाँ पे है मैं ढूंढ लूँ, स्टोरेज कितनी बकाया फ्री रहती है, बकाया यूज़ होती है, वो तमाम चीज़ें मैं आपको चेक करवा देता हूँ इसमें। तो ये है जी इसकी स्टोरेज मैं आपको चेक करवा देता हूँ। ये स्टोरेज इतनी फ्री है, ठीक है जी। तो स्टोरेज आपको इतनी फ्री मिलती है और इसके अलावा जी आपने जो सॉफ्टवेयर वगैरह करनी है, 128GB मेमोरी थोड़ी नहीं होती, बहुत ज़्यादा मेमोरी होती है। आप जितनी मर्ज़ी इसमें चीज़ें इंस्टॉल करें, डाउनलोड करें, वीडियोस वगैरह जो कुछ मर्ज़ी है। और इसमें फेस अनलॉक भी है, फिंगरप्रिंट भी है, तमाम चीज़ें आपको इसमें मिल जाती हैं जी। मैं आपको चेक करवा देता हूँ कहाँ पे है जी, ये ऊपर नज़र आ गया है मुझे। तो ये तमाम चीज़ें आपको इसमें मिल जाती हैं, फेस अनलॉक भी है जी इसमें, ठीक है जी। तो ये तमाम चीज़ें आपको इसमें मिल जाती हैं। अब आ गया इसका मेन चीज़ कौन सी होती है, वो होती है कैमरा। तो कैमरा मैं आपको चेक करवा देता हूँ जी। कैमरा होता है जी ऐसा, ये है जी इसका कैमरा रिजल्ट। अब ये फुल डिस्प्ले कैसे होगा ये नहीं मुझे पता, तो इतने में दिखाते हैं। ये है जी हमारे मुस्तफ़ा भाई, इन्होंने मोबाइल लिया जी 80 मोबाइल लिया जी, बहुत ही औसम मोबाइल है वो वाला 80। तो ये हूँ मैं आपका भाई नासिर और कैमरा रिज़ल्ट बहुत अच्छा है भाई, चलने में फ़र्स्ट क्लास है, A1 है जी और हर लिहाज से बेहतर है। बैटरी के लिहाज से भी बेहतर है। उसके अलावा जी इसकी जो लुक है वो बहुत ज़बरदस्त है, बहुत औसम है। मैं अभी आपको चेक करवाता हूँ। तो ये है इसका कैमरा और ये छोटा कैमरा भी है और फ्लैश लाइट के साथ फिंगरप्रिंट भी, ये आपको तमाम चीज़ें मिल जाती है। लुक इसकी बड़ी अच्छी है, शाइनिंग बॉडी है जी। और ये रहा स्लिम एंड स्मार्ट और ख़ूबसूरत है जी। और ये स्पीकर, और इसमें सी टाइप नहीं है, सिंपल केबल ही लग जाती है। उम्मीद करते हैं जी आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी और मुझे अपनी दुआ में ज़रूर याद रखिएगा। मैं हूँ आपका दोस्त नासिर। अल्लाह हाफिज़ और नासिर।